ओके, सिट डाउन। आज हम लोग इंग्लिश में लेसन 2 द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी पढ़ेंगे, ठीक है। इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हम लोग वर्ड मीनिंग क्लियर करेंगे, ठीक है। अगर वर्ड मीनिंग आपको अच्छे से याद होगा तो चैप्टर को पढ़ने में आसानी होगी, ठीक है। चलिए, तो मेरे साथ बोलिए S M E डबल L, स्मेल। स्मेल मीन्स सुगंध। B R E A D, ब्रेड। ब्रेड मीन्स रोटी। S O U N D, साउंड। साउंड मीन्स आवाज। M O N E Y, मनी। मनी मीन्स धन। S T I N G Y, stingy। stingy means कंजूस। B A K E R, बेकर। बेकर मीन्स पाव रोटी। ब्रेकर नहीं, बेकर। D E L I C I O U S, डिलीशियस। डिलीशियस में स्वादिष्ट। स्वादिष्ट मतलब समझते हैं कोई भी चीज़ टेस्टी, जैसे खाना खाते हैं। आप लोग क्या क्या खाना खा कर आए हैं आज? पापड़ भी खाए हो? तो पापड़ कैसा था? टेस्टी था, है ना। तो जो चीज़ें स्वादिष्ट होती हैं उनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? टेस्टी या डिलीशियस, ठीक है। चलिए, वर्ड मीनिंग आप लोग लर्न कर लेंगे। ओके, थैंक यू।